ये मैं हूँ, ये मेरी गोट का बच्चा है और हमारी पार्टी हो रही है। बीबी मैनू छੱਡ दे किरण, मैनू पार्टी करते वेख लिया ते स्यापा पै जाना है। अच्छा यही है वो 80 गज की जबान जो पटर पटर चलती रहती है। जरा देखें तो सही इसमें ऐसी क्या चीज है जो कभी रुकती ही नहीं। साले मेरी बीवी पे डोरे डाल रहे, तुझे अपनी जान प्यारी नहीं? चल निकल यहाँ से। बोल रही थी शाका की सवारी करेगी, लेकिन इसे पता नहीं शाका किस बला का नाम है। चल निकल भूतनी की, जाके साइकिल चला। रिंगर रिंगर रोज इज अ पॉकेट फुल ऑफ। साले कितने दिनों से नहीं आया, साले गटर से उठ के आया क्या? चल मेरे घोड़े, टिक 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 टिक। जा बाप को मत सिखा। आज तो फैसला हो के रहेगा कि असल पुल कौन है। हाँ साले क्या बोल रहा था, मुझे तो सुनाई नहीं दिया, दोबारा बोलना जरा। भाई मैं तो अपने भाई से बात कर रहा था। जुम्मे की रात है, जुम्मे की बात है। ओए मैं डर गया गुड़ खा के। साले कहता था इलेक्शन जीतवा दो रोज बिरयानी खिलाऊंगा, अब तो बिरयानी तो क्या पानी भी नहीं पूछता। साले टकले। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। भूतनी के बच्चे की जान निकालेगा। हाँ शबीर थोड़ा नीचे जान दे, थोड़ा नीचे जान दे। चस करा दी तूने तो। हाँ शबीर मेरे अलावा क्या टायर ले आए? तेरी बहन दी, ओए दंद बनते। आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने। अब ये मुझे लटका देंगी, मेरी जुबान निकलेगी, मेरी आंखें निकलेंगी, तुम लोग घर जाओगे, खाओ पियोगे और सो जाओगे। जो भी मैं कहना चाहूँ बर्बाद करे अल्फाज मेरे, अल्फाज मेरे। मेला प्याला गोती, मेला सोना गोती। भूतनी के गोती होगा तेरा बाप। आई एम लायन का बच्चा।